एक और एक्सपेरिमेंट की शुरुआत। आज मेरे पास ये हीरोज इंजन का एक छोटा सा मॉडल है जो न्यूटन्स के थर्ड लॉ पे काम करता है। चलो देखते हैं इसको ये कैसे काम करता है। जल्दी से टेप हटाओ। देख रहे हो कैसे घूम रहा है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।